Hello everyone, in this video we will do exercise 3.1 chapter 3 trigonometric function class 11. So let's begin with question number 1. Find the radian measures corresponding to the following degree measures. हमें क्या करना है, कुछ हमें डिग्री मेजर्स में एंगल गिवन है, उनको कन्वर्ट करना है रेडियन मेजर्स में. एंड वी ऑलरेडी स्टडीड अबाउट द रेडियन मेजर एंड डिग्री मेजर इन द प्रीवियस वीडियो, सो यू कैन वॉच दैट वीडियो फ्रॉम द लिंक गिवन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो. सो लेट्स बिगिन विद पार्ट नंबर 1. इन द पार्ट नंबर 1 वी हैव गिवन 25 डिग्री. सो हम आगे बढ़े उससे पहले एक बार रिपीट कर लेते हैं, रिकॉल कर लेते हैं कि हमने क्या पढ़ा. आप जानते हैं कि पाई रेडियन कितना होता है. पाई रेडियन इक्वल्स टू 180 डिग्री, और यू कैन से 180 डिग्री इक्वल्स टू पाई रेडियन. सो देयरफॉर 1 डिग्री विल बी पाई अपॉन 180 रेडियन. कीप इन माइंड दिस रिलेशन, आपको याद रखना होगा रिलेशन. देखिए 1 डिग्री इक्वल्स टू कितना होता है, पाई अपॉन 180 रेडियन. सो अब स्टार्ट करते हैं हम. वी हैव 25 डिग्री, सो 25 डिग्री कैन बी रिटन एज 25 इंटू 1 डिग्री, एंड 1 डिग्री इज इक्वल्स टू यू नो पाई अपॉन 180 रेडियन. सो now do the cancellation, you know 5 is 25 and this will be 36 into 5 becomes 180. So now we have 5 pi upon 36 radian. So 25 degree will be equals to 5 pi upon 36 radian. So thus we can say, thus 25 degree equals to 5 pi upon 36 radian. This is all about part number 1. So now proceed for part number 2, that is minus 47 degree 30 minute. So now you know minus 47 degree into this 30 minute can be converted into degree, you know, as you can say, as 1 degree equals to 60 minute. So therefore you can say 1 minute will be 1 upon 60 degree. So use this relation. So here 30 minute can be converted into 30 upon 60 degree. So now minus 47 degree and this will be 1 by 2. So 1 by 2 degree. So now this mix, convert this mixed fraction into improper fraction. So 2 into 47 become 94. 94 plus 1 become 95. So this will be minus 95 upon 2 degree. Ye kya ho jayega? 95 upon 2 degree ho jayega. Ab hume pata hai ki 1 degree kiske equal hota hai? As 1 degree equals to pi upon 180 radian. Hum पढ़ चुके हैं इसके बारे में पहले से. सो नाउ दिस माइनस 95 बाय 2 विल बी माइनस 95 बाय 2 इनटू पाई अपॉन 180 रेडियन. अब देखिए रेडियन में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया है. सो नाउ 5 एंड 180 आर डिविजिबल बाय 5, सो दिस विल बी 19 पाई. 19 5 जो 95, एंड सिमिलरली हियर 36 5 जो 180, सो 36 इंटू 2 बिकम 72. सो दिस विल बी 19 अपॉन 72 पाई रेडियन, यू कैन से रेडियन. Thus we can say, thus minus 47 degree 30 minute will be equals to minus 19 upon 72 pi radians. Sorry, radians. This is all about part number 2. You can pause the video and note it down. In the next part we have given degree measure as 240 degree. So now we can say we have 240 degree. So now this 240 degree will be equals to 240 into, you know, 1 degree is equals to pi upon 180 radian. So this will be, आप राइट भी कर सकते हैं यहां पे, as 1 degree equals to pi upon 180 radian. So 240 into pi upon 180 radians, you can say radians. So now do the cancellation. This 0 will be cancelled with this 0. 6 3 is 18 and 6 4 is 24. So now we have 240 degree as 4 pi upon 3. So 4 pi upon 3 radians. This is all about part number 3. So you can write as 240 degree equals to 4 pi upon 3 radians. This is all about part number 3. The next part we have given degree measure as 520 degree. So now you can say we have 520 degree. So now this 520 degree can be written as 520 into 1 degree can be written as pi upon 180 radians. Pi upon 180 radians. So आप write भी कर दीजिए reason हमने change क्यों किया, क्योंकि as you know 1 degree equals to pi upon 180 radian. So now do the cancellation. So this 0 0 will be cancelled, and you know 9 2 is 18 and now 26 2 is 52.
सो नाउ आप देख सकते हैं 26 इज नॉट डिविजिबल बाय 3 एंड 9 हैज ओनली फैक्टर एज 3 into 3. सो दिस इज द लास्ट स्टेप, 26 पाई अपॉन 9 रेडियंस. सो दस वी कैन राइट एज दस 520 डिग्री इज इक्वल्स टू 26 पाई अपॉन 9 रेडियंस. दिस इज ऑल अबाउट क्वेश्चन नंबर 1. यू कैन पॉज द वीडियो एंड नोट इट डाउन. नेक्स्ट प्रॉब्लम इज क्वेश्चन नंबर 2. फाइंड द डिग्री मेजर्स क्रॉसपॉन्डिंग टू द फॉलोइंग रेडियन मेजर्स. अब हमें देखिए क्या है, जो एंगल्स गिवन है वो क्या रेडियन मेजर में है और हमें फाइंड आउट क्या करना है, उनका डिग्री मेजर फाइंड आउट करना है. एंड यूज पाई इक्वल्स टू 22/7. पाई की वैल्यू हमें कितनी यूज करनी है, 22/7 यूज करनी है. सो लेट्स बिगिन विद पार्ट नंबर 1. सो वी हैव 11/16. देखिए हमारे पास 11/16 क्या ही रेडियन मेजर्स में है. तो सबसे पहले हमें इसके बारे में आगे बढ़ें, उससे पहले हमें पता होना चाहिए क्या, एज वी नो दैट पाई रेडियन इक्वल्स टू कितना होता है, 180 डिग्री होता है. पाई रेडियन इक्वल्स टू कितना होता है, 180 डिग्री होता है. सो दैट 1 रेडियन विल बी इक्वल्स टू 180 अपॉन पाई डिग्री. आप ये देख सकते हैं 180 अपॉन पाई डिग्री बन जाएगा. तो आप ये रिलेशन यूज करेंगे. सो नाउ वी हैव 11/16 रेडियन. अब देखिए 11/16 रेडियन को हम क्या कन्वर्ट कर सकते हैं डिग्री मेजर में करने के लिए, 11/16 इंटू 1 रेडियन विल बी कन्वर्टेड एज 180 अपॉन पाई. सो ये सारा कन्वर्ट हो चुका है डिग्री मेजर में. अब आगे बढ़ें. सो यू कैन सी हियर 11/16 इंटू 180 अपॉन दिस पाई विल बी कन्वर्टेड एज 22/7. सो वी कैन राइट एज 22/7. सो देखिए 22/7 करेंगे, 7 रेसिप्रोकल हो गए, मल्टीप्लिकेशन चला जाएगा एंड दिस इज इन डिग्री. सो नाउ आप देखिए सॉल्व कर लीजिए. सबसे पहले इसको आगे बढ़े उससे पहले देखिए आप 4 4 जो 16 एंड दिस कैन बी कैंसिल एज 45 4 जो 180 एंड फर्दर कैन बी कैंसिल. नो फर्दर हम कैंसिलेशन नहीं कर सकते हैं. 11 2 जो 22. सो नाउ दिस इज द लास्ट स्टेप ऑफ कैंसिलेशन. नाउ प्रोसीड विद द मल्टीप्लीकेशन स्टेप. 7 5 35 एंड हेयर 7 4 28 एंड 3 31. सो वी हैव 315 अपॉन 4 2 जो 8. So this is 315 upon 8 degree. So now we have 315 upon 8 degree. So now convert this improper fraction into mixed fraction. So you know 8 3 is 24. So now 7 8 9 is 72. Now we have 3. So 39 is 2 3/8 degree. So now split this mixed fraction. So we can write it as 39 degree plus 3/8 degree. You can say 3/8 degree. So now 39 degree plus 3/8 degree, and you know 1 degree equals to how many minutes? 60 minutes. So we can write it as 3/8 into 60 minute. So 39 degree plus this will be, you know, we can cancel here 2 4 8 15 4 60. So now we have 45.2 minute. So now further we can divide this 45/2. So this will be 22 is 2 1/2 minute. So now we can split 39 degree plus this can be split into two parts, that is 22 minute and plus 1/2 minute. So now further you can 32 9 degree and 22 minute, and now this 1/2 minute can be written as 1/2 into 60 second. So now you can see 2 into 30 becomes 60. So now we have 39 degree plus 22 minute plus 30 seconds. So our required result will be 39 degree 22 minute and 30 second. So this is the required result. So thus you can say, thus we have, or you can say thus 11/16 radians will be equals to 39 degree 22 minute and 30 second. So this is all about part number 1, question number 2. You can pause the video and note it down. And the next problem we have -4 radian measure. And अभी क्या करना है, इस -4 radian measure को डिग्री मेजर में कन्वर्ट करना है. सो वी कैन राइट एज एज वी नो दैट आप राइट कर सकते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो दैट पाई रेडियन इक्वल्स टू
180 degree. So therefore, 1 radian will be equals to 180 upon pi degree. So now, minus 4 radians will be equals to minus 4 into, now this 1 radian will be 180 upon pi. So it will be here 180 upon pi, sorry, this is degree. So 180 upon pi degree. So now you can see minus 4 into 180 upon this pi can be written as 22 by 7. So 22 by 7. And here it is degree. So now, aap dekh sakte hain. So this will be 2 to 4 and 2 11 jo 22. So now multiply these terms 18 to jo 36, or you can say 18 7 jo 126, and 126 into 2 becomes 252. So this is 252 and we have end digit as 0. So now this will be minus 2520 degree upon 11. So now हमने क्या मिला, देखिए माइनस फोर रेडियनों को हमने कन्वर्ट कर लिया माइनस 2520 डिग्री अपॉन 11. सो ये हमारे को मिल चुका है. नाउ कन्वर्ट दिस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इनटू मिक्स फ्रैक्शन. सो आप डिवाइड कर सकते हैं 11 टू जो 22. नाउ वी हैव एज थ्री रिमाइंडर, 3 एंड 2 बिकम्स 32. अगेन वी विल डिवाइड बाय 2. सो 11 टू जो 22 एंड नाउ वी हैव 10. 10 एंड दिस बिकम्स 0 बिकम्स 100. सो 11 9 जो 99. नाउ वी हैव रिमाइंडर एज 1. सो दिस विल बी माइनस 229 अपॉन 229 इज टू 1 बाय 11 डिग्री. सो देखिए हमारे पास अभी ये बन चुका है. सो आप स्प्लिट कर सकते हैं माइनस 229 डिग्री एंड 1 बाय 11 डिग्री को आप सेपरेट कर सकते हैं. सो दिस विल बी 1 बाय 11 एंड डिग्री 1 डिग्री. एज यू नो 1 डिग्री इज इक्वल्स टू 60 मिनट. सो यू कैन राइट 1 डिग्री एज 1 डिग्री एज 60 मिनट. सो 1 बाय 11 इंटू 60 एंड दिस विल बी in the minutes. So now you can see minus 229 degree and this will be 60 by 11 minute, and you can see minus 229 degree, and in the mixed fraction 11 5 is 55, and now we have 5 is to 5 by 11 minute. Again we can split these two terms as 5 minute, and 5 by 11 minute can be written as 5 by 11 into 60 seconds. As we all know that 1 minute equals to 60 seconds. So now we have 229 degree 5 minute, and convert these two terms. Here we have as 300 upon 11 seconds. So now you can see minus 229 degree 5 minute and 300 upon 11 becomes approximate 27 second. After division you will get 300 upon 11 becomes 27 seconds. So this is approximate value. Approximately you can write here. So thus we can say, thus minus 4 radians will be equals to minus 229 degree 5 minute and 27 seconds approximately. Approximate. So this is all about part number 2. You can pause the video and note it down. So in the next part we have given 5 pi by 3 radians. हमें 5 pi by 3 radians को करना है degree measure में convert. So we can write we have 5 pi by 3 radians, and now this will be equals to 5 pi by 3 into, you know, 1 radian equals to, आप write कर सकते हैं यहाँ पे 1 radian equals to 180 upon pi degree. So 180 upon pi degree. So now 1 radian will be 180 upon pi degree. So pi will be cancelled, and now this will be 60 into 3 180. So 60 into 5 becomes 300. So now we have 300 degree. So thus we can write as, thus 5 pi by 3 radians will be equals to 300. This is all about part number 3. You can pause the video and note it down. So in the next part we have 7 pi by 6 radians. हमें इसको convert करना है degree measures में. So as we have, you can say we have 7 pi by 6 radians will be equals to 7 pi by 6, and 1 radian will be equals to 180 upon pi degree. So pi will be cancelled. 6
into 30 becomes 180, and 30 into 7 becomes 210 degree. So thus, you can say thus, 7 pi by 6 radians is equals to 210 degree. This is all about part number 4, question number 2. You can pause the video and note it down. The next problem, that is question number 3. A wheel makes 360 revolution in 1 minute. देखिए क्या है कि जो व्हील है आपके पास, पहिया है, वो क्या करता है 360 revolution, 360 चक्कर लगाता है एक मिनट में. थ्रू हाउ मेनी रेडियन डज इट टर्न इन 1 सेकेंड. अब आपसे पूछा जा रहा है कि एक सेकेंड में कितने रेडियन वो टर्न करेगा, मीन्स कितने रेडियन मेजर में कितने रेडियन एंगल बनाएगा, कितने टाइम में, 1 सेकेंड में. सो हमें फाइंड आउट करना है कि 1 सेकेंड में वो कितने रेडियन टर्न करेगा. एंड वी हैव गिवन इन 1 मिनट व्हील देखिए कितना रिवोल्यूशन लगा रहा है, कितने चक्कर लगा रहा है, दैट इज 360. सो वी कैन राइट व्हाट वी आर गिवन. सो नंबर ऑफ वी हैव गिवन, यू कैन से वी हैव गिवन नंबर ऑफ रिवोल्यूशंस, नंबर ऑफ रिवोल्यूशंस इन 1 मिनट. इन 1 मिनट देखिए मैं कितने गिवन है, 360. अब आप देखिए एक मिनट में निकाल लीजिए, 1 मिनट मीन्स यू नो, so that is you can say number of, or you can say or number of revolutions in 1 minute means 60 seconds. So you can say or number of revolution in 60 seconds equals to 360 degree. So therefore number of revolutions in 1 second. So number of revolution in 1 second will be 360 upon 60. So this will be 6. अब हमें क्या पता लग गया कि 1 second में कितने revolution लगाएगा, 6 चक्कर लगाएगा. कौन, wheel. अब हमें पता है 1 second में कितना चक्कर लगा रहा है, 6 चक्कर लगा रहा है, और एक चक्कर में कितना angle बना रहा है वो भी हमें पता है. So सिंस हम जानते हैं क्या, सिंस और यू कैन से एज वन रिवोल्यूशन इक्वल्स टू देखिए पहिया एक बार कंप्लीटली रोटेट करेगा तो हमें क्या बनेगा, कंप्लीट एंगल मिलेगा. एंड कंप्लीट एंगल कितना डिग्री होता है, 360 डिग्री की. सो आप राइट कर सकते हैं कि 1 revolution इक्वल टू 360 डिग्री. एंड वी कैन राइट इन रेडियन मेजर एज, दिस कैन बी रिटन एज 2π radian. देखिए पाई कितना होता है, 180 डिग्री. सो 360 कैन बी रिटन एज 2π radians. हम इसको राइट कर सकते हैं 2π radians. सो 360 डिग्री कैन बी रिटन एज 2π radians. सो अब देखिए 1 revolution कितना एंगल बना रहा है, 2π radian बना रहा है. सो 6 जो रिवोल्यूशन है हमें 60 रिवोल्यूशन में निकालना है. सो देयरफॉर यू कैन से 6 revolution will be equals to 2π into 6. सो दैट इज 12π radians. एंड दिस इज आवर रिक्वायरमेंट. सो दस वी कैन से दस number of radians turned in, you can say number of radians turned in 1 second will be 12π radian wo turn karega 1 second mein. This is all about question number 3. You can pause the video and note it down. Next problem is question number 4. Find the degree measure of the angle subtended at the center of circle of radius 100 cm by an arc of length 22 cm. So देखिए हमें क्या करना है, एक सर्कल है हमारे पास, आप देख सकते हैं इस प्रकार से सर्कल हम बना सकते हैं. एक सर्कल है जिसका रेडियस कितना हमारे, हमें गिवन है रेडियस कितना है 100 सेंटीमीटर गिवन है, और एक आर्क जिसकी लेंथ कितनी है 22 सेंटीमीटर है. जो एज्यूम कर लीजिए जो हमारी आर्क की लेंथ है वो कितनी है 22 सेंटीमीटर, ये हमें गिवन है ऑलरेडी. सो वी नीड नॉट टू एज्यूम, हमें लेंथ गिवन है आर्क की कितनी है, एल एज्यूम कर लीजिए, एल इज द लेंथ ऑफ आर्क दैट इज 22 सेंटीमीटर एंड आर इज द रेडियस दैट इज 100 सेंटीमीटर. सो हमें रेडियस गिवन है और आर्क की लेंथ गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है एंगल. पर देखिए हम डायकलेशन जो जानते हैं लेंथ ऑफ आर्क और रेडियस के बीच में, वो किस में होता है, रेडियन मेजर में होता है. बट हमें फाइंड आउट क्या करना है, फाइंड द डिग्री मेजर, हमें डिग्री मेजर में फाइंड आउट करना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट व्हाट वी आर गिवन. सो यू कैन से वी हैव गिवन द लेंथ ऑफ आर्क दैट इज एल, वी कैन से लेंथ ऑफ आर्क
arc, you can say that is L, equals to 22 centimeter, and radius of circle, that is R, equals to 100 centimeter. देखिए हमें लेंथ गिवन है और रेडियस हमें गिवन है. नाउ एज वी नो दैट यू कैन से एज एक रिलेशन जानते हैं दैट इज थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर. देखिए हमने रिलेशन पढ़ा था प्रीवियस क्लास में. सो एज थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर. अब देखिए क्या थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर. अब जहां थीटा के आपका रेडियन मेजर में जो आपका ये एंगल है थीटा, दिस इज नॉन एज थीटा, जो आपका ये एंगल है थीटा जो कि रेडियन मेजर में है और हमें फाइंड आउट करनी है वैल्यूज की डिग्री मेजर में. सो नाउ पुट ऑल द वैल्यूज हियर. सो थीटा इक्वल्स टू कितना मिल जाएगा हमें एल बाय आर, दैट इज एल वी हैव एज 22 सेंटीमीटर एंड आर एज 100 सेंटीमीटर. सो यू नो दिस टू टर्म्स कैन बी कैंसल्ड एज बाय 2. सो 11 टू जो 22 एंड 52 जो 100. सो नाउ वी हैव एज 11 बाय 50 रेडियन. सो थीटा कितना बन चुका हमारा 11 बाय 50 रेडियन मेजर के अंदर हमें मिल चुका है. अब हमें क्या करना है, थीटा को कन्वर्ट करना है डिग्री मेजर में. एज थीटा इक्वल्स टू 11 बाय 50 रेडियन मेजर में है हमारे पास, देयर फोर थीटा इक्वल्स टू 11 बाय 50 एंड रेडियन मेजर को आप कन्वर्ट कर सकते हो डिग्री मेजर में बाय मल्टीप्लाइंग 180 अपॉन पाई से. सो आप 180 अपॉन पाई से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, हमें डिग्री मेजर में मिल जाएगा एंगल. सो 11 अपॉन 50 एंड हेयर 180 अपॉन पाई कैन बी रिटन एज 22 बाय 7. सो 22 बाय 7 विल बी रेसिप्रोकल एंड बिकम्स इन मल्टीप्लीकेशन. सो नाउ आप देखिए कैंसिल जो कर सकते हैं उन टर्म्स को कैंसिल कर दीजिए. 11 टू जो 22 एंड आप देख सकते हैं 0 से 0 हमने कैंसिल कर दिया. 9 टू जो 18, सो दिस विल बी 9. सो नाउ वी हैव 9 7 जो 63 अपॉन 5. सो ये हमें मिल जाएगा 63 अपॉन 5 डिग्री. सो थीटा हमें मिल चुका है 63 अपॉन 5 डिग्री. आप इसको मिनट में चेंज कर दीजिए. सो दिस विल बी, आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं. सो दैट ये क्या हो जाएगा 12 इज टू 12 5 इज 60 यू नो. सो 12 इज टू 3 बाय 5 डिग्री. ये 12 इज टू 3 बाय 5 डिग्री हो चुका है. अब इसको स्प्लिट कर दीजिए 12 डिग्री एंड 3 बाय 5 डिग्री. सो नाउ दिस कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड. 12 डिग्री एंड 3 बाय 5 डिग्री को आप कैलकुलेट कर सकते हैं 3 बाय 5 एंड 1 डिग्री यू नो 60 मिनट. सो 60 मिनट हो जाएगा ये. तो 12 डिग्री एंड 12 5 इज 60. सो 12 इंटू 3 बिकम्स 36. So this will be 36 minute. So 12 degree 36 minute. This is the required degree measure angle subtended at angle center of the circle. So thus you can say thus required angle in degree measure equals to 12 degree 36 minute. This is all about question number 4. You can pause the video and note it down. So the next problem is question number 5. In a circle of diameter 40 cm, the length of chord is 20 cm and find the length of minor arc of the chord. देखिए सबसे पहले हमें क्या गिवन है, आपसे ये कहा गया कि एक सर्कल हमारे पास एंड सर्कल का जो डायमीटर है उसकी लेंथ कितनी गिवन हमें 40 सेंटीमीटर है. अगर देखिए सर्कल की डायमीटर कितना 40 है, सो रेडियस कितना हो जाएगा हमारे पास 20 सेंटीमीटर. दिस इज द रेडियस. हमें रेडियस कितना मिल चुका है 20 सेंटीमीटर. अब हमें गिवन क्या है, द लेंथ ऑफ ए कॉर्ड इज 20 सेंटीमीटर. एक कॉर्ड है जिसका लेंथ कितना है एक्चुअली 20 सेंटीमीटर. अज्यूम कर लेते हैं ये कॉर्ड हमारे पास है. दिस इज द कॉर्ड. सो दिस इज सेंटर ओ. सो दिस इज द कॉर्ड ए एंड बी. दिस इज कॉर्ड ए बी. सो अब ये कॉर्ड है, अब सबसे पहले कॉर्ड का पता होना चाहिए कॉर्ड क्या होता है. ए कॉर्ड इज अ लाइन सेगमेंट दैट कनेक्ट्स द टू पॉइंट्स ऑन द सर्कल. देखिए एक लाइन सेगमेंट है जो कनेक्ट करता है किसको, दो पॉइंट है जो सर्कल के ऊपर है. सो और यू कैन सी लाइन सेगमेंट दैट लाइज इन द सर्कल एंड इंटरसेक्ट सर्कल एट टू डिफरेंट पॉइंट. आप इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं कि एक लाइन सेगमेंट है जो सर्कल को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है टू डिफरेंट पॉइंट्स पे, और जो कोड है लाई काम करता है सर्कल की इंटीरियर में लाई करता है. तो इस प्रकार से आप डिफाइन कर सकते हैं कोड को. बट हमें देखिए यहाँ पे गिवन की डायमेंशन जो है कोड की लेंथ जो मेजर है वो कितना 20 सेंटीमीटर गिवन है पहले से ही. अब देखिए ये रेडियस हमारा कितना 20 सेंटीमीटर. ऑब्वियसली यू नो ऑल रेडियस आर कॉन्ग्रुएंट. सो रेडियस की लेंथ कितनी होती है, सभी इक्वली होती है सर्कल की रेडियस. सो दिस विल बी ऑल्सो 20 सेंटीमीटर. अब देखिए हमारे पास क्या है, ओ ए बी इक्वल है, ओ बी भी इक्वल है, ए बी हमें ऑलरेडी गिवन है जो 20 सेंटीमीटर है. ऑल आर अलाइक. जब तीनों डायमेंशन आपकी सेम है सो ट्रायंगल ओ ए बी विल बी एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. जब इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो हमारे पास ये क्या बन जाएगा, सेंट्रल एंगल बनेगा वो कितना बनेगा 60 डिग्री. क्या बनेगा 60 डिग्री बन जाएगा.
अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, फाइंड द लेंथ ऑफ माइनर आर्क. हमें क्या करना है, इस लेंथ फाइंड आउट करनी है, दैट इज आर्क ए बी. हमें ए बी लेंथ जो ये आर्क आपके नजर आ रही है यहां से लेके यहां तक, हमें इसकी लेंथ फाइंड आउट करनी है. दैट इज अज्यूम कर लेते हैं हम एल, हमें एल लेंथ को फाइंड आउट करना है. सो लेट स्टार्ट विद सॉल्यूशन. सो लेट वी हैव गिवन यू कैन से वी हैव गिवन क्या है, डायमीटर ऑफ सर्कल. सो डायमीटर ऑफ सर्कल दैट इज 40 सेंटीमीटर. सो देयरफॉर रेडियस ऑफ सर्कल विल बी आर इक्वल्स टू 40 अपॉन 2, दैट विल बी 20. सो दिस इज 20 सेंटीमीटर, रेडियस हमें मिल चुका है, रेडियस 20 सेंटीमीटर मिल चुका है. एंड लेंथ ऑफ कॉर्ड यू कैन से कॉर्ड ए बी, इन फिगर यू कैन सी दिस इज कॉर्ड ए बी. सो लेंथ ऑफ कॉर्ड ए बी वी हैव एज 20 सेंटीमीटर. सो नाउ इन ट्रायंगल यू कैन सी इन ट्रायंगल ओ ए बी वी हैव, देखिए ओ ए बी के अंदर हमारे पास क्या आप देख सकते हैं, ओ ए इक्वल्स टू, आप कह सकते हैं ओ ए इक्वल्स टू ओ बी इक्वल्स टू ए बी इक्वल्स टू 20 सेंटीमीटर. देखिए तीनों डायमेंशन हमारे पास इक्वल हो चुकी हैं. सो इम्प्लाइज ट्रायंगल ओ ए ओ बी इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. ये क्या बन जाएगी, इक्विलेटरल ट्रायंगल. ये ट्रायंगल बन चुकी है हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल. अब अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो एंगल क्या होता है, ईच एंगल कितना होता है, 60 डिग्री होता है. तो आप राइट कर सकते हैं देयरफॉर एंगल ए ओ बी इक्वल्स टू 60 डिग्री. अब हमें डिग्री मेजर में नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, रेडियन मेजर में. जो हम रिलेशन जानते हैं लेंथ ऑफ आर्क, रेडियस और सेंट्रल एंगल का, वो किस में होता है, रेडियन मेजर में होता है. सो आप राइट कर सकते हैं और एंगल ए ओ बी इक्वल्स टू, इसको रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, पाई अपॉन 180 से कन्वर्ट कर देंगे. सो दिस विल बी पाई अपॉन 3. सो वी हैव पाई अपॉन 3 रेडियन. हमें एंगल ए ओ बी की वैल्यू मिल चुकी है पाई बाय 3 रेडियंस में. अब आप क्या करेंगे, अब रिलेशन जानते हैं, आप एज्यूम कर लीजिए लेंथ ऑफ आर्क इक्वल्स टू एल. हमने एल एज्यूम कर लिया. सो नाउ एल सेंटीमीटर आप कह सकते हैं, एल सेंटीमीटर. सो नाउ एज वी नो दैट थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर. देखिए रिलेशन प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं, जो सेंट्रल एंगल और लेंथ ऑफ आर्क और रेडियस का जो हमें रिलेशन होता है वो क्या होता है, थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर होता है. नाउ पुट ऑल द वैल्यूज, पुट द वैल्यू ऑफ थीटा हेयर, पुट द वैल्यू ऑफ रेडियस हेयर, एंड वी विल फाइंड द वैल्यू ऑफ लेंथ, वी विल फाइंड द मेजर ऑफ लेंथ ऑफ आर्क. सो नाउ थीटा वी हैव एज पाई बाय 3. थीटा देखिए हमारे पास कितना है, पाई बाय 3 है. सो वी विल हेयर राइट हेयर पाई बाय 3, एंड लेंथ ऑफ आर्क वी नीड टू फाइंड, एंड आर वी हैव एज, आर कितना हमारे पास 20 है, 20 सेंटीमीटर. सो लेंथ हमने एज्यूम किया एल सेंटीमीटर, रेडियस हमारे पास 20 सेंटीमीटर है, एंगल हमें कितना मिल गया 12 पाई अपॉन 3 रेडियन. सो आप देख सकते हैं, सो देखिए पाई अपॉन 3 इनटू ये क्या बन जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए 20, एंड हियर इट विल बी एल सेंटीमीटर. देखिए हमारे पास क्या होगा, एल हमने इसको एज्यूम किया हुआ है, सो दिस विल बी, आप देख सकते हैं एल कितना मिल जाएगा हमें, 20 पाई अपॉन, यू कैन से एल विल बी इक्वल टू 20 पाई अपॉन 3 सेंटीमीटर. एल हमें कितना मिल जाएगा, 20 पाई अपॉन 3 सेंटीमीटर लेंथ हमें मिल चुकी है. आप राइट कर सकते हैं 10 लेंथ ऑफ माइनर आर्क दैट इज ए बी. आप लिख सकते हैं इसको ए बी, दिस इज सिंबल फॉर आर्क. सो लेंथ ऑफ आर्क ए बी इक्वल्स टू 20 पाई अपॉन 3 सेंटीमीटर. सो दिस इज ऑल अबाउट क्वेश्चन नंबर 5. यू कैन पॉज द वीडियो एंड नोट इट डाउन. प्रॉब्लम इज क्वेश्चन नंबर 6. इफ इन टू सर्कल्स आर्क ऑफ सेम लेंथ सबटेंड एंगल्स ऑफ 60 डिग्री एंड 75 डिग्री एट सेंटर, फाइंड द रेशियो ऑफ देयर रेडियाई. देखिए मैं क्या गिवन है, हमारे पास दो सर्कल हैं और जिनमें क्या है, जो लेंथ ऑफ आर्क है वो क्या सेम है. देखिए सेम लेंथ ऑफ आर्क मीन्स लेंथ ऑफ जो आर्क है वो इक्वल मेजर की है. मीन्स हम एज्यूम कर लेते हैं लेट द लेंथ ऑफ आर्क टू बी एल इन ईच केस, एंड एंगल गिवन है जो सेंट्रल एंगल में कितना है, थीटा वन और थीटा टू आप कह सकते हैं. थीटा वन 60 डिग्री गिवन है एंड 75 डिग्री थीटा टू गिवन है हमें एट द सेंटर्स. फाइंड द रेशियो ऑफ देयर रेडियाई. अब देखिए हमें एंगल जो है वो क्या है, एक्चुअली डिग्री मेजर में गिवन है, बट हम रिलेशन जानते हैं वो रेडियन मेजर में है. उसके अकॉर्डिंग हमें पहले एंगल्स को कन्वर्ट करना पड़ेगा. और सबसे पहले देखिए हमें क्या, फाइंड द रेशियो ऑफ देयर रेडियाई. तो रेडियाई भी हमें एज्यूम करनी पड़ेगी फॉर द बोथ सर्कल. सो वी कैन राइट लेट, जो फाइंड आउट करना है पहले वही एज्यूम कर लेते हैं. लेट
the radii of two circles, that the radii of two circles to be R1 and R2 respectively. इसका मीनिंग क्या, देखिए जो पहला सर्कल उसका जो रेडियस है वो क्या R1 होगा, एंड सेकंड सर्कल जो रेडियस है वो क्या होगा R2 होगा. एंड लेट L be द लेंथ ऑफ आर्क इन ईच केस. देखिए हमने कहा सेम लेंथ, मीन्स हम ईच केस में ले लेंगे लेंथ ऑफ आर्क इन ईच केस. हमें ईच केस में क्या है, ये ऑलरेडी में गिवन था, वैसे भी लेंथ क्या हमारे पास गिवन है, सो सेम है, इसलिए हमने क्या इसको एज्यूम कर लिया, इक्वल एज्यूम कर लिया, दैट एल बी द लेंथ ऑफ आर्क इन ईच केस. ये मैं ऑलरेडी गिवन था कि इक्वल जो आर्क की लेंथ है वो इक्वल है. सो अब देखिए हमें क्या करना है, देखिए फर्स्ट एंगल जो हमें गिवन है फॉर द फर्स्ट सर्कल जो थीटा हमें गिवन है वो कितना है 60 डिग्री है, और सेकंड डिग्री जो एंगल सेकंड सर्कल जो हमारा उसके लिए एंगल कितना 75 डिग्री है. सबसे पहले इन एंगल्स को आप रेडियन मेजर में कन्वर्ट कर लीजिएगा. सो यू कैन से एंड आप राइट कर सकते हैं एंड लेट थीटा 1 एंड थीटा 2 बी द सेंट्रल एंगल ऑफ टू सर्कल्स. सो वी हैव थीटा 1 एज 60 डिग्री. देखिए हमारे पास जो थीटा 1 है वो क्या 60 डिग्री में है. अब इसको कन्वर्ट कर लीजिए किसमें, रेडियन मेजर में. सो यू कैन राइट एज 60 डिग्री इंटू रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, इस डिग्री को रिमूव करेंगे यहां से, और हम क्या कर देंगे इसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, रेडियन मेजर में, और रेडियन मेजर में कन्वर्ट करने के लिए पाई अपॉन 180 से इसको हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे. सो दिस इज 60 थ्री जो 180, सो दिस विल बी पाई बाय 3 रेडियन. सो थीटा 1 हमारा आ चुका है पाई बाय 3 रेडियन, एंड थीटा 2 देखिए हमारे पास कितना गिवन है 75 डिग्री है. सो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं रेडियन मेजर में. सो दिस विल बी पाई अपॉन 180. सो चेंज कर लीजिए सबसे पहले, ये क्या बन जाएगा, देखिए हमारे पास 15 5 जो 75 एंड 15 12 जो 180 होता है. सो दिस इज 5 पाई अपॉन 12 रेडियन, यह एंगल हमें मिल चुका है 5 पाई अपॉन 12 रेडियन. सो नाउ यू नो नाउ थीटा 1 इक्वल्स टू क्या होगा हमारे पास, देखिए एल बाय आर 1 होगा, एंड थीटा 2 विल बी एल बाय आर 2 होगा. सो नाउ हमें रिलेशन पता है, अब इनको डिवाइड कर दीजिए, हमें रेशियो फाइंड आउट करना है रेडियाई का. सो नाउ यू कैन से थीटा 1 बाय थीटा 2, रिलेशन को डिवाइड कर दीजिए, हियर इट विल बी एल बाय आर 1 अपॉन एल बाय आर 2, आप देख सकते हैं. सो इनको डिवाइड कर दीजिएगा. सो देखिए क्या हो जाएगा रिलेशन, आप देख सकते हैं एल बाय आर 1 है और यहां पे एल बाय आर 2 है. सो ये रेसिप्रोकल होके हमारे पास क्या बन जाएगा, आर 1 आर 2 अपॉन आर 1 ही बन जाएगा. ये देखिए ये क्या बन जाएगा, आर 2 अपॉन आर 1. सो सिंप्लीफाई करेंगे तो एल एल कैंसिल हो जाएगा हमारे पास, ये रिलेशन बन जाएगा थीटा 1 बाय थीटा 2 इक्वल्स टू आर 2 बाय आर 1. सो आप देख सकते हैं थीटा 1 की वैल्यू हमारे पास कितनी आई थी, पाई अपॉन 3. सो थीटा 1 की वैल्यू हमारे पास पता है पाई बाय 3 रेडियन है, और जो थीटा 2 हमारे पास वो कितना था पाई बाय 5 पाई बाय 12 इक्वल्स टू आर 2 बाय आर 1. सो इनको सॉल्व कर लीजिए. सो दिस विल बी पाई बाय 3 इनटू हियर इट विल बी 12 बाय 5 पाई इक्वल्स टू आर 2 बाय आर 1. सो पाई पाई कैंसिल कर दीजिएगा, 3 4 जो 12. सो वी हैव 4 बाय 5 इक्वल्स टू आर 2 बाय आर 1, और यू कैन राइट R1 by R2. देखिए R2 by R1 का रेशियो है वो 4 by 5 है, सो दैट R2 by R1 का रेशियो कितना हो जाएगा, R1 by R2 रेशियो कितना हो जाएगा 5 by 4 हो जाएगा, रेशियो क्या हो जाएगा 5 by 4. Thus the ratio of two radii will be 5:4. You can say thus, आप राइट कर सकते हैं thus the required ratio of radii equals to 5:4. This is all about question number 6. You can pause the video and note it down. So in the next problem, that is question number 7, find the angle in radian through which a pendulum swings if its length is 75 cm and tip describe an arc of length 10 cm, second case is 15 cm and third case is 21 cm. So sabse pehle dekhiye pendulum hota kya hai, ki dekhiye hamare paas kya hai, स्ट्रिंग को आपने फिक्स कर दिया, एज्यूम कर लीजिए एक स्ट्रिंग को, एक रस्सी को आपने फिक्स कर दिया एक पॉइंट से, और ये एज्यूम कर लीजिए उस थ्रेड की, या जो आपकी स्विंग जो थ्रेड है उसकी आपकी ये लेंथ है,
अब इस थ्रेड के इस एंड पॉइंट पे आपने क्या हैवी पार्टिकल अटैच कर दिया, दैट इज कॉल्ड एज बॉब. हैवी पार्टिकल आपने हैवी लोडेड पार्टिकल यहाँ पे अटैच कर दिया. अभी स्विंग जो आपकी वो जो थ्रेड है वो क्या करेगा, स्विंग करेगा. ओके, लाइक टू एंड फ्रो मोशन. सो देखिए इस सिस्टम को ही बोला जाता है क्या, पेंडुलम. हमने एक थ्रेड को एक इस पॉइंट पे फिक्स कर दिया, यहाँ हैवी पार्टिकल ऐड कर रखा है, और अभी हैवी पार्टिकल ऐड करने के बाद ये जो आपका स्विंग करेगा टू एंड फ्रो मोशन में, इस सिस्टम को क्या बोला जाता है, पेंडुलम बोला जाता है. सो देखिए हमारे पास जो ये पेंडुलम एक्चुअली इस प्रकार से आप ये कहेंगे टू एंड फ्रो मोशन करेगा, दिस इज हैवी पार्टिकल, आप इस प्रकार से समझ सकते हैं. अब देखिए हमें क्या करना है, हमसे कहा गया फाइंड द एंगल इन रेडियन मेजर, हमें एंगल फाइंड आउट करना है. लेट अस अज्यूम दैट एंगल टू बी थीटा विच थ्रू विच ए पेंडुलम स्विंग्स इफ इट्स लेंथ इज 75 सेंटीमीटर. देखिए जो आपका ये लेंथ है स्ट्रिंग का, थ्रेड का, धागे का, जो उसी लेंथ को बोला जाएगा लेंथ ऑफ पेंडुलम, दैट इज हेयर वी हैव एज 75 सेंटीमीटर. एंड इसी को क्या बोलेंगे, हम एज्यूम करेंगे यही हमारा रेडियस ऑफ सर्कल है. सो एंड टिप डिस्क्राइब, टिप मीन्स दिस पॉइंट, ये जो टिप है हमारा वो क्या कर रही है, लेंथ ऑफ आर्क फॉर्म कर रही है डिफरेंट डिफरेंट टाइम में डिफरेंट डिफरेंट. सो फर्स्ट केस में 10 सेंटीमीटर है, सेकंड केस में 15 है, एंड थर्ड केस में कितना है, 21 है. देखिए अब टू एंड फ्रो मोशन में डिफरेंट लेंथ कवर करेगा. सो फर्स्ट केस में 10 सेंटीमीटर है, सेकंड 15 एंड थर्ड 21. हमें डिफरेंट केस में डिफरेंट एंगल्स फाइंड आउट करने हैं. सो लेट अस अज्यूम दैट, हमें जो फाइंड आउट करना है उसी को अज्यूम करते हैं. एंड हमें फाइंड आउट क्या करना, फाइंड द एंगल. सो लेट द एंगल टू बी, लेट द एंगल टू बी, एंगल क्या है हमारा, हम उसको अज्यूम कर लेते हैं थीटा. एंड देखिए लेंथ ऑफ आर्क हमें गिवन है, बट एक कॉमन लेंथ अज्यूम कर लेते हैं, एल लेंथ हमारे पास अज्यूम कर लेते हैं. सो लेट एंड द लेंथ ऑफ आर्क टू बी, लेंथ ऑफ आर्क टू बी एल यूनिट. देखिए डिफरेंट केसेस में हमें गिवन है एल इक्वल्स टू 10, एल इक्वल्स टू 15 एंड एल इक्वल्स टू 21. सो हमने अज्यूम कर लिया एल इक्वल्स, एल अज्यूम कर लिया लेंथ ऑफ आर्क, एंड गिवन रेडियस, एंड गिवन रेडियस ऑफ सर्कल, गिवन रेडियस ऑफ सर्कल दैट इज लेंथ ऑफ पेंडुलम. देखिए जो लेंथ ऑफ पेंडुलम है वही हमारा रेडियस है. सो लेंथ ऑफ पेंडुलम, रेडियस ऑफ सर्कल दैट इज लेंथ ऑफ पेंडुलम, आप जो हमें गिवन है पहले से ही लेंथ ऑफ पेंडुलम, दैट इज आर इक्वल्स टू कितना गिवन हमें, 75 सेंटीमीटर हमें पहले से ही गिवन है. सो आप देख सकते हैं फर्स्ट पार्ट लीजिए, आप सबसे पहले फर्स्ट पार्ट लेंगे तो फर्स्ट पार्ट में देखिए लेंथ कितने, 10 सेंटीमीटर. आप कह सकते हैं वेन एल इक्वल्स टू 10 सेंटीमीटर, एल कितना है जब 10 सेंटीमीटर, देयरफॉर आप जानते हैं थीटा इक्वल्स टू क्या होता है, एल बाय आर होता है. आप वैल्यू पुट कर दीजिए, एल इक्वल्स टू नाउ वी हैव एज 10 सेंटीमीटर एंड आर वी हैव एज, जो आर हमारा गिवन है वो कितना, 75 सेंटीमीटर है, गिवन है पहले से ही. एंड जो थीटा है वो किसमें, रेडियन मेजर में है, याद रखिएगा. सो दिस इज 10/75, यू कैन से दिस इज 10/75. सो दिस कैन बी रिड्यूस इन द लिस्ट फॉर्म, दैट इज 2/5 10 एंड 15/5 75. सो 2/15 रेडियंस जो एंगल बना हमारा वो क्या है, 2/15 रेडियंस में मिल चुका है हमें. नेक्स्ट पार्ट इज वेन, आप कह सकते हैं वेन एल इक्वल्स टू 15 सेंटीमीटर, एल क्या है 15 सेंटीमीटर हो जाएगा, देन थीटा जो होगा हमारा क्या होगा, देखो थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर, एंड एल वी हैव एज 15 एंड आर वी हैव एज 75 सेंटीमीटर. सो दिस विल बी 1/5 रेडियन मिल जाएगा हमें. सो दिस इज 1/5 रेडियंस. एंड द लास्ट वन, लास्ट केस इज जो हमें दे रखा है कि जब रेडियस जो लेंथ ऑफ आर्क कितनी हो जाए, 21 सेंटीमीटर हो जाए. व्हेन द लेंथ ऑफ आर्क इज 21 सेंटीमीटर देन यू कैन से देयरफॉर एल बाय थीटा इक्वल्स टू एल बाय आर. अब एल की वैल्यू पुट कर दीजिए 21 सेंटीमीटर एंड आर हमारा कितना यहाँ पे 75 सेंटीमीटर है. सो आप देख सकते हैं, देखो सिंप्लीफाइड फॉर्म में लेके आइए. सो आप देख सकते हैं 7 × 3 = 21 एंड 25 × 3 = 75. सो आप 3 पे आप कैंसिल कर दीजिए इसको. सो दिस विल बी 7.25 रेडियंस. So this is all about question number 7 and exercise 3.1. If you learn from this video, then please subscribe my channel and share this video as much as you can. Thanks for watching.